अरे मैंने कुछ नहीं किया। मुझे लगता है तुम्हारे हाथों में कुछ ज्यादा ही खुजली है, जरा अपने हाथ संभाल कर रखो। अरे मैंने कुछ नहीं किया, वो लड़के तुम्हारे मार कर गए। अभी रुक, तुझे दिखाती हूँ कि कौन मार कर गया। अरे इस पर मत मारो, ये मेरा पक्का दोस्त है। अरे रुक जाओ, लड़ना मुझे भी आता है। ये तुम क्या कर रहे हो? छोड़ो मुझे। ठीक है, ये लो, छोड़ दिया। अरे बाप रे, ये इसने मेरी आंखों में क्या डाल दिया? मुझे सब कुछ धुंधला दिखाई दे रहा है। साले, अब किसी लड़की से पंगा लेने की सोचना भी मत। हेलो, कौन? दीदी, मैं आपकी छोटी बहन शिवानी बोल रही हूँ। हाँ शिवानी, बताओ क्या हुआ? दीदी, मुझे यहाँ पर बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है, मैं वापस घर आ रही हूँ। नहीं, अभी तुम नहीं आ सकती हो। अरे यार, ये दीदी को पता नहीं क्या हुआ, ये हमेशा मुझे घर से बाहर क्यों रखती हैं? वाह यार, ये घर तो काफी सुंदर है। अरे बाप रे, जल्दी भागो यहाँ से। अभी चले जाओ प्लीज, मैं तुमसे बाद में मिलती हूँ। जल्दी मेरे डॉक्यूमेंट्स वापस कर दो, नहीं तो मैं तुम्हें मार दूंगी। अरे मैम, मैं अभी दे रहा हूँ, आप प्लीज ये हथियार नीचे कर लो।